भाइयों आज कमेंट करके बताना आपकी कौन सी वाली बाइक फेवरेट है। ये हायाबुसा है, ये BMW S1000 RR है, ट्रायम का स्ट्रीट ट्रिपल है, ये Z800 है, ये बेनेली है, BMW K13। तो कमेंट करके बताइए आप कौन सी बाइक इन फ्यूचर लेना चाहते हो और लेने वाले हो और कौन सी आपकी फेवरेट है। थैंक यू।